मास्टर मंकी, एक चश्माधारी इंसानी बंदर, जंगल की पहली लाइब्रेरी में मैथ की कोचिंग चलाता था। शेर गणित से डरता था, हाथी सोता था और तोता सिर्फ नकल करता था। एक दिन मास्टर चिल्लाया, एक्स का मतलब एक्स नहीं, अननोन होता है। तभी खरगोश बोला, अननोन को ढूंढ क्यों रहे हैं? छोड़ दो। पूरा जंगल हंस पड़ा। लेकिन महीने भर बाद उन्हीं जानवरों ने जंगल मैथ ओलंपियाड जीत लिया। मास्टर मंकी मुस्कराया, जैसे बनाना को छीलना आता है, वैसे ही दिमाग भी खुलता है।